नाज़रीन, अमी भारत के राहुल गांधी जो मोदी की हुकूमत के खिलाफ हैं और अक्सर इस पर तनकीद भी करते रहते हैं, इन्होंने एक ऐसा बयान भी दाग दिया है जो दुनिया की नजर में भी और भारत के लिए भी तशवीश का पैगाम है। इन्होंने अपने एक बयान में कहा है कि चीन और पाकिस्तान मिलकर भारत पर हमला करने वाले हैं और उसके बाद एक बड़ा सरप्राइज भारत को दिया जाएगा और लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश तुम्हारे हाथ से जाते रहेंगे। और ये जो राहुल गांधी ने बयान दिया है, इसका भी यही मतलब है कि भारत चीन और पाकिस्तान के साथ जंग करने जा रहा है। भारत और खास तौर पर मोदी सरकार का यही वतीरा होता है कि पाकिस्तान के साथ कोई न कोई शरारत करते हैं। इसकी वजह ये होती है कि कट्टर हिंदुओं की आशीर्वाद हासिल की जाए और भारत एक खतरनाक जानवर की तरह आंखें खोले नजरें जमाए बैठा है कि कब इसको मौका मिले और वो भी पाकिस्तान पर हमला कर दे। इसकी वजह ये है कि भारत के एक जर्नैल ने भी कहा था कि हमारी पूरी तैयारी है और हमें सिर्फ ग्रीन सिग्नल का इंतजार है।